तो मुझे जो है प्रॉब्लम जो लग रहा है दोस्तों, मुझे ये लग रहा है यहाँ पे तार का ब्रेकेज हो गया है शायद। ये देखिए, मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देखिए तार कितना जो है ढीला हो रखा है, शायद तार का ब्रेकेज हो गया है। बाकी तो जो है चलना चाहिए था, लेकिन ये कंपनी का कीबोर्ड है, सैमसंग कॉरपोरेशन, तो पोलीमैक्स का है, तो ये जो है चलना चाहिए था। बहुत पुराना है, सन 2007 का 8 का कीबोर्ड है ये। ये वर्किंग था, मैंने जब वर्किंग था तभी इसको जो उठा के रखा हुआ था। देखिए पिन भी जो है इसकी ठीक ठाक है, पूरी 6 की 6 पिन नज़र आ रही है। सब कुछ ठीक है, यहाँ से तो ठीक ही लग रहा है। बाकी इसको जल्दी से खोलते हैं दोस्तों, और खोल कर के मैं दिखाता हूँ आपको। तो खोलने से पहले देखिए यहाँ पर कई प्रकार के नट है इसमें। ये देखिए, मैं इसको सीधा कर देता हूँ। ये देखिए सारे नट खुलेंगे दोस्तों, ये सारे नट खुलेंगे जितने भी है। तो आप जो है सबसे पहले जो है, अगर आप ये ले लीजिए स्क्रू ड्राइवर, ये पूरा किट है। आप मेरे चैनल पे इसका जो है रिव्यू मैंने डाल रखा है कि कितने किट है, कितने 32 इन 1 है। तो बहुत अच्छी किट है, मुझे जो है कितने की पड़ी। आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे जाएं और वहाँ पर देखें। तो दोस्तों इस स्क्रू ड्राइवर की सहायता से जो है देखिए मैं सारे जो है नट खोल दूँगा। ये देखिए, ये खुल गया, और ये वाला नट भी जो है खुल जाएगा। देखिए ये भी खुल गया, ये वाला भी खोल देता हूँ। और ये वाला भी खोल देता हूँ। तो दोस्तों मुझे ये सारे नट खोलने पड़ेंगे, तो नहीं, ये सारे नट खोलने पड़ेंगे मुझे। चलिए मैं ये सारे नट खोल करके फिर आपको दिखाता हूँ।